E a gente open

डिसेंबर तीस पर्यत आज माला अपर जिंदाधिकारी लोकानी याद मैं हाथी है चार से और दस जान पेंडिंग है जानकारी संबंध में आए सरकार का पत्र आने से तो ताबड़ तो ऑफ बोर्ड एंड डेट एमेंडमेंट एक्ट 2020 या प्रमाणे या कायदा प्रमाणे आता है

एकाला तपासावं लागते सगळं त्याची ऑथेंटिसिटी त्या खरंच आणि विदिन वनवेअर वालीनच गाई म्हणजे दोन हजार दहा दोन हजार सतरा दोन हजार एकवीस

मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस पत्र ही लिखल है कि बोट जिहाद का हा एक वेग प्रकार है जो मालेगा तहसील से एक उदाहरण है पंद्रह से लोकान सर्टिफिकेट जन्म का दाखला ये मुझे भारतीय नहीं

या ना ही काम जावो अन्याय कब्जा पंद्रह के लोग कहने आज जावो तो फीटेस करूँ फीटेस करावो अन्याय जमाए नहीं पाते यात्रा करनी पोस्टरी की रिएक्शन क्या और यात्रा सोमवार कन्या एपिडरमिट दिलाओ तुम्हारा तीन अज्ञानित है

मालेगांव के काहिली पॉलिटिशियन के या बांग्लादेशी और रोहिंग्याना प्रकार प्रकारानी रिपोर्ट कराई छे भारतीय नागरिक बनवाई छे त्यांना मतदार बनवाई छे आपका प्रकार ऑपरेशन

भारतीय नागरिक बनाने का चरय शुरू हो चुका है 2024 के अंतिम जुलाई से दिसंबर तक पंद्रह सौ ऐसे बांग्लादेशी रोहिंग्या को, को। मालेगांव के तहसीलदार जिलाधिकारी और मालेगांव महापालिका ने उनका जन्म मालेगांव में हुआ है ऐसा बर्थ सर्टिफिकेट किया है जो दो हजार में भारत सरकार का एक जन्म मृत्यु से तो कानून के अंतर्गत उस कानून को गुमराह करके ये इस प्रकार का ये खेला जिसमें करोड़ों रुपये की रिस्वत गई है कुछ पॉलिटिशियन इसमें इन्वॉल्व है आज मालेगांव महापालिका और जिलाधिकारी मालेगांव दोनों ने मान्य किया है कि यह फ्रॉड है हमारे लोगों ने गलत की है हम सावर ये पंद्रह सौ लोगों को सर्टिफिकेट रद्द करेंगे कैंसल करेंगे मैंने मुख्यमंत्री देवेंद्र फडनवीस से प्रार्थना की है कि जैसे वोट का पैसा जो, जो पहला घोटाला निकाला के मालेगांव या पूरे हिंदुस्तान का वोट का केंद्र बन गया है जहां पर वोट का जो पैसा है उसका अमाउंट अभी दो हजार करोड़ हो गया जो जांच चल जाएंगे उसने दो हजार करोड़ रुपया मालेगांवाज मोहम्मद और मोहम्मद बगार के तू ये पूरे देश भर में बांधा था अब वही मालेगांव को बांग्लादेश की और रोहिंग्या को भारतीय बनाने का नया तौर कारखाना मुख्यमंत्री जी से मैंने किए इसमें जो जो अधिकारी शामिल हुए उनको तुरंत सस्पेंड किया जाए और ये रोहिंग्या और बांग्ला बांग्लादेश की गुत्थीमो ने गलत एफडीओ किया है शनिवार किए तो इन पर तुरंत फौजदारी प्रक्रिया शुरू की जाए ये काम एनपी कैरियर विद 128 एफ को दिया जाए और ये 15 को बांग्लादेशी भूमि या को तुरंत पेश बाहर किया जाए यहाँ के कुछ छोटे से अखबार वाले किला में जो विज्ञापन आता है ये इस प्रकार का विज्ञापन और उसके आधार पर इनको के जल्द ही कार्रवाई होगी और ये पंद्रह सौदा किसी या फोर्ट से बाहर किया जाएगा <laughs> मैंने थोड़ी तो सी जांच की ये ध्यान दिया कि इस प्रकार का जो ये फ्रॉड जो, जो है ये हजार में में दो हजार उन्नीस नवम्बर में जो नया कानून में जो संशोधन पहले कोई चार पांच तो लोग गलत रास्ते से सर्टिफिकेट ऑप करते होंगे पाते होंगे लेकिन इतना बड़ा जैसे ये दिसंबर महीना में जो पांच सौ लोगों के विज्ञापन आए तो ये और ये जांच होने के बाद में सरकार के ध्यान में आएंगा तो उसके पहले का भी देखेंगे पहले इसके ऊपर केंद्रित करते हैं ना देखो ना नवंबर में अमेंडमेंट आया लोकसभा आचार संहिता की फरवरी में पचास सौ लोगों में जुलाई से हुआ और गत दो महीनों में यानी चार महीनों में एकदम संख्या इतनी बढ़ती जा रही है जुलाई में सौ फिर दो सौ अब दिसंबर में पांच सौ

जो अलग अलग एजेंसी बात करते हैं अभी राज्य की चार एजेंसी और केंद्र की चार कि तो दो हजार करोड़ रुपया सामने आई है देश भर में बैठे आप हैदराबाद में सकते तो हैदराबाद भी है गुजरात मुंबई भी है उत्तर प्रदेश में जो मालूम नहीं है खाली मालेगा मालेगा लिखा हो सकता है उत्तर प्रदेश में रहते हो वहां से आए बांग्लादेश से और मालेगांव को केंद्र बनाकर अब इनको अधिकृतता देने का ये दूसरा

कैसे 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 कैसे

पर ये दूसरा का चेंज हो गया अब आप अपने तरीके से मुझे माइंड में ये वो बताने डायरेक्ट का पकड़ने के लिए कौन से जाने तो वो और और का पूछो वो जब से आरंभ होने से ही नहीं है एकदम कर दो आप इनके सबको आरोप बैठ के सब परफेक्ट कर दो वो एग्जाम सबको नजदीक लोगे वो आरोप मैं कोई सुंदर आरोप करता तुम्हें बहुत तेरे कोई हालेलुया और उत्तर दक्षिणी प्रदेश के दस्तावेजों के नाम क्या अपन काम में इतनी पूरा हो अधिकार ने मान लिया कि ये नियम द्वारा की तुम यहां मान लिया मार्ग क्या हम नए के ये दुनिया आने की मार्गदर्शन करता है ये मुद्दों को ये परंपरा के रूप में मानती है वही है और करके ले जो आपके साथ है ये बहुत महत्वपूर्ण है आपके मांगने की ये जो भाव

दरवाजा उघड्या लावला तेव्हा ती रेंजक पॅक करून टाकलं तरी रेंजक पॅक करून टाकलं तरी यांनी